बधाई हो, आपको एक पुराने रेलवे स्टेशन पर नाइट ड्यूटी मिली है। ड्यूटी रात 12 बजे से सुबह 4 बजे तक है। नियम 1, रात 1 बजे प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर ट्रेन की आवाज आएगी, लेकिन वहां कोई ट्रेन नहीं रुकती। नियम 2, रात 2:15 बजे अगर आपको कोई बच्चा प्लेटफॉर्म पर अकेला दिखे तो उसकी तरफ मत जाना। आखिरी नियम, सुबह 3:40 बजे अगर स्टेशन का अनाउंसमेंट सिस्टम खुद बोले ट्रेन आ गई है तो भागना मत, क्योंकि उस वक्त जो ट्रेन आएगी वो यात्रियों के लिए नहीं होती। शुभ रात्रि और ड्यूटी संभाल लेना।